मेरे गार्डन अपडेट वाले वीडियो में आप सभी ने बहुत बहुत प्यार दिया था, उसके लिए थैंक यू सो मच। और आप लोग, जैसा कि पिछली बार मैंने बोगनविलिया की कटिंग दिखाया था, मैंने 5 से 6 तरीके का बोगनविलिया ग्रो करा है। और इसमें नेक्स्ट टाइम अगर मैं वीडियो बनाऊंगी तो एडेनियम पे भी बनाऊंगी, क्योंकि एडेनियम भी मैंने कटिंग से ही ग्रो किया है। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही स्पेशल पौधे को, जिसको कि आप सभी जानते होंगे, जिनकी पहचान उसकी आकर्षक पत्तियों से होती है, जिनकी पहचान उसके अनेकों फायदों से होती हैं, जिनको कि नासा ने भी सिद्ध किया है। यह एक अत्यंत लोकप्रिय पौधा है, स्पाइडर प्लांट, जिसको कि रिबन प्लांट या स्पाइडर